तो गाइस आज हमको मिला है रोड रिपेयरिंग का काम। तो चलिए आज का काम बिना समय गवाए हुए करते हैं शुरू। तो यहाँ पे हमको मिल जाता है एक बड़ा सा रोड़ा। तो इसको रिपेयरिंग करते हैं और आगे की ओर बढ़ जाते हैं। यहाँ पर भी मिल जाता है वही सेम कंडीशन। तो इसको रिपेयरिंग करते हैं और आगे की ओर बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे हमको मिल जाता है शॉपिंग करने के लिए एक बड़ा सा घर। लेकिन हमको तो शॉपिंग करना ही नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। भाई यहाँ पे भी सेम वही है। लगता है सरकार ये सब पे ध्यान नहीं दे रही है। हमको क्या भाई, काम करते हैं और आगे की ओर निकल जाते हैं। यहाँ पे भी एक पत्थर, इसको भी रिपेयरिंग करते हैं और आगे की ओर चल देते हैं। यहाँ पे भी वही पत्थर, इसको भी रिपेयरिंग करते हैं और आगे की ओर निकाल देते हैं। इसको भी रिपेयरिंग करते हैं और हम मंजिल की ओर चल पड़ते हैं। यहाँ पर भी वही है भाई। वो अब समझ में आया, लगता है मेरे को यही काम मिला है। तो आगे की ओर निकलते हैं। तो आज का मेरा काम हो गया समाप्त। बस आपका काम बाकी है तो कर दीजिए जल्दी से वीडियो को लाइक एंड चैनल को भी कर दीजिए सब्सक्राइब।